साहेबांकडे आज पत्र देऊन सोपूत केलं त्यांना पाठिंबा दिला या पुढच्या काळात आम्ही काँग्रेसमध्ये काँग्रेस पक्षाच्या सोबतीनंच पार्लमेंटमध्ये काम करणार हे आम्ही त्यांना आश्वासन देऊन त्यांना पत्र दिलेलं आहे त्यानंतर आम्ही आमच्या नेत्या इंडिया आघाडीच्या नेत्या, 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 नेत्या सोनियाजी गांधी शिवसेनाजी गांधी यांची व आमचे नेते राहुलजी गांधी यांची भेट दिली आणि त्यांना हा पाठिंबा दिला असल्याचं कळवलं त्यांचा आशीर्वाद पुढच्या वाटचालीसाठी घेतला आणि आज आम्ही दोघेही या पुढच्या आज एकसंगपणे राज्यात काम करू हे त्यांना आश्वासन दिलं आठ तारखेला शंभरी पूर्ण झाली कॅमेराच्या माध्यमात काँग्रेसची शंभर पूर्ण झाली त्याचा सांगलीकरांना आनंद काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकर्त्यांना मनात आपल्या विषयाने मला सांगशील त्या आप बैठकीला आपण उपस्थित राहणार आहे संसदीय काँग्रेसच्या संसदीय पक्षाची बैठक साहेब उद्या महाराष्ट्रात महाराष्ट्रातनं काँग्रेस पक्षाची निवडून आलेल्या खासदारांची बैठक ही शेअर पाहून येते आमच्या पक्षाचे राज्याचे प्रांताध्यक्ष शिव आमदार नाना पटोलेजी यांच्या अध्यक्षतेखाली व रमेश चनितेला आमचे प्रभारी यांच्या प्रमुख उपस्थितीत ठेवलेली आहे ह्या बैठकीचं आमंत्रण मला आलेलं आहे आणि म्हणून मी या बैठकीला जाणार आहेच आणि त्याच्यानंतर काँग्रेस पक्षाची नवनिर्वाचित सर्व खासदारांची परवा होणार आहे त्या बैठकीचं सुद्धा मला निमंत्रण प्राप्त झालेलं आहे मी स्वतः आणि शक्य झालं तर विश्वित कदम साहेब यांना सोबत घेऊन या बैठकीला मी उपस्थित राहणार आहे महाविकास आघाडीचा जो धर्म आहे तो पाळला गेला नाही असं सांगितलं हे निवडणुकीच्या काळात आमचे आणि आमचे आणि ठाकरे कुटुंबियांचे खूप घनिष्ठ संबंध आहेत काळ वर्ष वर्ष आहेत आणि ही जागा आम्ही लढणं गरजेचं होतं हे कदाचित निवडणुकीच्या काळात आम्हाला ठाकरे कुटुंबियांना पटवून किंवा त्यांच्या पक्षाला पटवून सांगता आलं नसेल अजूनही वेळ गेलेली नाही आहे निश्चित आमच्या आजोबांचे वसंतदादांचे आणि बाळासाहेब ठाकरेंचे एवढे चांगले घनिष्ठ संबंध होते भाग जा ताला आज भागित अंतर खड़गे और सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात की क्या बात हुई क्या चर्चा हुई मेरा पूरा परिवार पहले से ही कांग्रेस पक्ष के साथ ही काम करता आ रहा है मेरे पिताजी मेरे दादाजी मेरे भाई दो भाई दोनों सब कांग्रेस पक्ष के से ही सांसद बने थे आज किस कठिनाई की वजह से मुझे कांग्रेस पक्ष की तरफ से लड़ना मुमकिन नहीं हुआ लेकिन जब जीत हुई है तब ये जीत का सारा श्रेय ये सांगली के कांग्रेस कार्यकर्ताओं को जाता है इसलिए स्वाभाविक है कि मेरा आगे की पाँच साल की पूरी जो दौड़ दौड़ होगी वो कांग्रेस पक्ष के साथ ही होगी इसलिए आज सुबह हम मुंबई से पुणे से दिल्ली आए हैं और हमारे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष है राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी इनको हमने समर्थन का बिना किसी शर्त रखे समर्थन का पत्र उन्हें दिया है उस के बाद हमने हमारे नेता श्रीमती सोनिया जी गांधी इनसे मुलाकात की उनके साथ में हमारे नेता पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल जी गांधी भी उपस्थित थे उन दोनों से हमने सी पी साहब ने हमारे कांग्रेस पार्टी प्रेसिडेंट साहब को दिए हुए पत्र के का उल्लेख बताया और उसके बाद उन दोनों का आशीर्वाद दिया और आगे से हम मैं और हमारे नेता राज्य के विश्वजीत जी कदम जी और सारे राज्यों के नेता के साथ लेके कांग्रेस पक्ष महाराष्ट्र में ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे कब आप ज्वाइन करेंगे कांग्रेस ज्वाइन करने का भी कुछ होगा जो आपने तो साहब एक बार निर्दलीय चुन के कोई आता है तो निर्दलीय समर्थन दे सकता है पक्ष दे सकता है इसमें तांत्रिक कठिनाइयाँ हैं लेकिन जो उसमें करना पड़ेगा उसके उसका अभी भी पूरी तरह से अभ्यास करके तकनीकी मामला है तो जो उसके एक्सपर्ट्स होंगे उनसे बात करके आगे कर तो हम कांग्रेस से कमिटेड है मैं मेरा पूरा परिवार गांधी परिवार से कमिटेड है और आज से नहीं तीन पीढ़ियों से पचास साल से कमिटेड है और आगे भी हमारी यही प्रयास रहेगा हमारे बाद भी ये जो हमारी पक्ष के निष्ठा है वो ऐसे ही जारी रखेगी कांग्रेस को पार्टी समर्थन दे रहे और कांग्रेस समर्थन देते तो इंडिया इंडिया के की संख्या है वो सौ हो गई है जिसको आप किस तरफ कैसे बहुत ही बहुत ही अच्छी चीज है कि कांग्रेस इससे ज्यादा चिन्ह पे सेंचुरी खुद मारे अब हमारे साथी से सांगली के सांगली के वजन से अगर ये सौ पूरा हो रहा है तो इसका अभिमान हम दोनों को और हमारी पूरी सांगली की कांग्रेस जनों को बहुत ज्यादा है और ये तो आ, हम आप देख रहे हैं हमने तो पहले ही बंगाल में होली मना ली है मैं निर्दलीय चुन के आया हूँ ये ये बात जितनी सही है उतनी ये भी इस बात सही है कि मेरा पूरा कुटुंब में मेरा पूरा परिवार ये पहले से कांग्रेस से जुड़ा हुआ है कांग्रेस के हम हमारे परिवार में मेरे दादाजी मेरे दादी जी मेरे पिताजी मेरे दो भाई सांसद रह चुके हैं और कांग्रेस पे रह चुके हैं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हमारे दादाजी थे वो कांग्रेस से सांसद थे मेरे मेरे भाई महाराष्ट्र में मंत्री बने थे कांग्रेस सरकार में बने थे मेरे मेरे बड़े भाई दिल्ली में केंद्रीय केंद्री मंत्री बने थे वो भी कांग्रेस से बने थे हम कांग्रेस के परिवार से बिलोंग करते हैं टेक्निकलिटी की वजह से हम ये चुनाव निर्दलीय के रूप से लड़ने लड़ें लेकिन चुन के आते ही कांग्रेस के साथ जाना ये स्वाभाविक प्राथमिकता थी ये नेचुरल था और इसलिए हम यहाँ आए आने की शायद जरूरत भी नहीं थी लेकिन कुछ अफवाहें टीवी के माध्यम से कुछ प्रसार माध्यम के माध्यम से निकल रही थी और उसकी वजह से क्लैरिटी देना जरूरी था इसलिए आज आगे खड़गे जी की मुलाकात की और फिर किसी अनुपाल जी को साथ में लेके हम श्रीमती सोनिया जी गांधी और श्री राहुल जी गांधी इनसे मिले और उनसे आशीर्वाद मांगा देखिए विश्वजीत कदम जी हमारे जिला के नेता हैं, हमारे राज्य के नेता हैं, उनके नेतृत्व में राज्य में आप देखोगे कि कांग्रेस बहुत प्रगति करेगा बहुत बढ़ोतरी बड़, बड़, करेगा और इसलिए एक इकट्ठापन एक संघपन हम जो दोनों इकट्ठे लड़ते हैं ये दिखाना जरूरी था और हमने दिखाया है हर चुनाव में आगे ऐसे इकट्ठे रहेंगे